तुम मेरे पैसे चुरा कर यहाँ खड़ी है। मेरे पैसे कहाँ हैं? चलो मेरा पैसा वापस करो। अरे पापा कैसा पैसा, मैंने कोई पैसा नहीं लिया है। अच्छा तुमने मेरा पैसा नहीं लिया है तो मैंने अपने तकिए के नीचे जो पैसा रहा था वो पैसा कहाँ गया? अरे पापा मुझे क्या मालूम, मैंने सच में पैसा नहीं लिया है। मैं आपसे झूठ क्यों बोलूंगी? मुझसे बहस मत कर, तुम्हारे अलावा घर पे कोई नहीं था जो पैसा लेगा। ये बोलकर अमित सौम्या को मारने लगा है। तभी रोहित आ जाता है। अरे अमित, तुम सौम्या को क्यों मार रहे हो? इसने मेरे पैसे चुराए हैं। सौम्या बहुत अच्छी लड़की है, ये पैसे कैसे चुरा सकती है? इसके अलावा घर पे कोई नहीं था तो पैसे कौन चुराएगा? लगता है तुम्हारी याददाश्त कमजोर हो गई है। तुम पैसे कहीं और रख दिए होगे और भूल गए होगे। तुम वापस जाकर अपने रूम को अच्छे से जांच करो। ठीक है, फिर से जाकर चेक कर रहा हूँ। अगर मेरा पैसा नहीं मिला तो इसे आज का मार डालूंगा। कोई बात नहीं सौम्या, तुम्हारे पापा पैसा कहीं और कर भूल गए होंगे। तुम टेंशन न लो, चलो हम खेलने चलते हैं। अगला वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें।